हेलो हाय नमस्कार मोर यूट्यूब चैनल आर ब्लॉग के आपण मन अनेक अनेक शुभेच्छा। आपण मैंने जानिछन ये किछि दिन भितर वर्षा फेनी थरे फेरीचे आउ लगातार भावे वर्षा होची हमर पश्चिम ओडिशार भिन्न भिन्न जिल्ला रे आउ ओडिशार अन्य जिल्ला मान कर गले बहुत वर्षा होचे। सेथिर लगी आमर महानदी रे फेनी थरे हीराकुद डैम रो पानी छड़ा होइछे। वीडियो रे देखमा आउ गेट खोलला परे पुनर्बार गेट खोलला परे आमर महानदी रे सोनपुर महानदी ब्रिज रो महानदी केंता लागुचे केंता दिसुचे। तो समस्त को अनुरोध वीडियोटा के लाइक करबे आउ सांग मन कर शेयर करबे। और वर्तमान तक जदि आपण माने मोर यूट्यूब चैनल आरवी ब्लॉग के सब्सक्राइब नहीं करबार तेल समस्त को अनुरोध निश्चित भावे सब्सक्राइब करबे। तो देखुन आपण माने समस्ते भल भावे जानिछन जे महानदी होचे ओडिशार सबठानो बड़ नदी। आउ ई नदी रे आमर हीराकुद डैम रो ऊपरे छत्तीसगढ़ रो बहुत एरिया अच्छे। छत्तीसगढ़ रो महानदी आसीचे आउ सेतिर लगी छत्तीसगढ़ रे भी जेहेतु बहुत वर्षा होचे तो निहाती भावे हीराकुद डैम के बेसी पानी पशुचे। आउ बेसी पानी पशपार लगी हीराकुद डैम कर्तृपक्ष बाध्य होइछन गेट खोलवार लगी। आउ हीराकुद डैम रो गेट खुलला परे आमर संबलपुर सोनपुर बौद्ध ई जिल्ला मानकर जेन तलिया अंचल अच्छे नदी खंडिया अंचल तलिया अंचल जेन अच्छे सबुआड़े पानी माड़ी जाइए। आपण माने भिन्न भिन्न न्यूज चैनल माध्यम रे देखि पारुतबे। आउटा देखुन आमर सोनपुर संबलपुर रास्ता स्टेट हाईवे इतार ऊपर महानदी रे ब्रिज आउ आमर ई एरियार माने बिजीएस्ट आमे कहि पारमा ब्रिज इटा। आउ ई रास्ता माध्यम रे आमे माने आमर संबलपुर जिला के सोनपुर जिलार संबलपुर जिलार भिन्न भिन्न जगह के ई ब्रिज माध्यम रे एका जांच करसु। देखुन सबुआड़े पानी पूरा दुही खंडी आसुचे महानदी रे। आउ इने जेन टावर अच्छे आमर टावर जेन बेस बना होइछे तार पिलर माने बना होइछे पिलर माने भी पानी चढ़िए ऊपर के। आउ एटा हॉस्पिटल आमर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल रो बैक साइड टा ये ना आपण जेन जगह वर्तमान देखुचन तो ये साइड पूरा पीक पानी आसुचे। और अपोजिट साइड आमर उलुंडा ब्लॉक आरंभ होइछे महानदी ब्रिज परे परे। आउ महानदी रो भितरे आमर 3टा इलेक्ट्रिक टावर अच्छे आपण माने जेते बेले भी जांच करचन निश्चित भावे देखिथिबे 3टा टावर अच्छे। आउ आमर ई जगह रे अन्य ब्रिज मान तुलन जदि कंपेयर करमा आमर सोनपुर रे महानदी ब्रिज बेसी हाइट बागिर ने लगे। आउ इठाने काफी वाइड अच्छे प्राय पाखापाखि 1700 मीटर माने 1 किलोमीटर 700 मीटर। आउ ई ब्रिज रो जस्ट 10 किलोमीटर ऊपरे आमर महानदी रे अंग नदी मिशीचे। आउ ई ब्रिज रो जस्ट 2 किलोमीटर परे तेल नदी मिशीचे। आउ तेल नदी मिसला परे महानदी रो तार वाइट तार स्ट्रेंथ तार आकार आउ टिके बढ़ी जाइए। आउ वर्तमान सबुआड़े जेहेतु पानी बरसुचे विशेषकर पश्चिम ओडिशा रे तो तेल नदी अंग नदी भी बहुत पानी आसुचे।
ଆଉ ଭାଦ୍ରବ ମାସ ଚାଲିଛି। ଭାଦ୍ରବ ମାସେ ନଦୀରେ ଏନ୍ତା ପାଣି ରହିବାର କଥା ପରିବେଶ ସନ୍ତୁଳନ ଲାଗି। ଆଉ ଏନ୍ତା ସମୟରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ, ନଦୀ କୂଳକେ ନେଇ ଆସୁନ୍, ପୁରା ଯତ୍ନର ସହିତ ଯାହା କରୁଛନ୍ କରୁନ୍। ভিডিও শেষ করবার আগରୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ, ଆପଣମାନେ ମୋର ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଆର୍ଭି ବ୍ଲଗ୍କେ ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍, ଆଉ ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରୁନ୍। ଆଉ କମେଣ୍ଟ ବକ୍ସରେ ଆପଣମାନେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ମତାମତ ଦଉନ୍। ଆପଣମାନଙ୍କର ପାଖକେ ଯାଇକରି ଆମେ ଭିଡ଼ିଓ ବନାବାର ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରମୁ। ଧନ୍ୟବାଦ।